ਇੱਥੇ ਅੰਗੂਰੀ ਨਹਿਰ ਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨਹਾਵਾਂਗੇ। ਇਹ ਭਾਈ ਹੋਣੀ ਕਿ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ ਆਏ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਵਾਮ ਦੀ ਸਾਰੀ ਨਹਾਉਂਦੀ ਪਈ ਆ। ਅੱਜ ਦਾ ਵੀਡੀਓ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨਹਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਵਿਊ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਵਾਮ ਜਿਹੜੀ ਨਹਾਉਂਦੀ ਪਈ ਆ। वीडियो खराब कर दूर दूर तक लोग जो नहाते पे साइड के पहाड़ ने इधर भी जो पहाड़ ने देख सकते हो। अज का साडा वीडियो असीं नहान आए हैं। भी करते थे वीडियो बनाते थे अज पानी च मैं ज़्यादा बड़ा पानी आ रहा मैं तेरा इतने बह गया देख सकते मेरे इधर भी देख सकते आम जी दूर तक इतने आई थी पानी आ रहा मेरा दोस्त यासर भाई होनी बाकी भाई होनी नहाते पे ना वो देखो कुछ ऊपर भी भाई चढ़े थे ना देख सकते हो पानी आ रहा छोटे बच्चे ने बोतल पाई डुबे ना ऐसा देखो पेप्सी दी बोतल पाई दी भाई नहाते पे ना उधर भी लोग कुछ फोटो शूट करते पे ना इधर बैठे थे ना वो ऊपर कुछ चढ़े थे ना वो देखो ऊपर चढ़ के बैठे थे ना कुछ वो नहाते पे ना देख सकते हो तुसी बच्चे नहा दे यार भाई
भाई को एक दो बार पानी इसके भीतर से क्या हुआ? सर्दी लग रही है? कितने ने कर दिया होगा? मेरे नाल चला जा मामू यार क्या गाड़ी गिरी है ये पत्थर है ये पत्थर सारे पागल है आगे आ रहा हूँ मैं देखिए कौन लगाने देखा शेर का नहीं पता नहीं यार साकिब यासर को मेरे को ला तेरे को ला उधर का खोला ना मछली मार के अच्छा पानी ये देखिए पाँव भी ऊपर ले गया हुआ हाथ भी ऊपर ले बगैर पाँव ये इमरान को बाइक फाइल होगा भी तो कह रही है सर पीछे
नीचे करो। मैं जाने लगाऊंगा जल्दी हो गई। मेरे पैर में तो नींद के लगते और कहते नहीं लगते यार आगे मैं जा रहा मेरी आनी चाहिए विक्की भाई, ये सीन चेक कराइएगा। मैं मजा आया? ओहो साकिब साहब जूम किया मैं बहुत डुप्लीकेट मारन लगाई पानी क्या करा मैं लाल सारा पड़ी गया देना गुरुजी खेल लिया गुरुजी की ज्यादा उधर वापस चलो आपका जान पकड़ लिया
नहा लिया देख सकते हो पिछे वो पानी आ रहा उपरों इधर भी ना पहाड़ ना व्यूज देख सकते हो इधर भी वाम जी दूर दूर तक बैठी दी है ते मैं उम्मीद करांगा अज का मेरा जो वीडियो मेरा याद रखो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे चंगी चंगी इन्होंने वीडियो थोड़े शेयर करते रहेंगे तो दूसरी बात साड़ी हौसला अफजाई लाइक शेयर जरूर करना दुआ की याद रखना अल्लाह हाफ़िज़।